साइकोलॉजी के अनुसार जब लोगों को लिखने के लिए नया पेन दिया जाता है तो 97% केसेस में वो अपना नाम ही लिखते हैं। ह्यूमन साइकोलॉजी के अनुसार अगर कोई नाखून चबा रहा है तो इसका मतलब है वह बहुत परेशान है। ये पैसा भी अजीब चीज है, जिसके पास नहीं है उसकी कोई इज्जत नहीं है और जिसके पास है उसे किसी की इज्जत नहीं है। क्या बात है सर, क्या बात है सर। जब हम लगातार नेगेटिव बातें सोचते रहते हैं तो हमारा शरीर बीमार जैसा फील करने लगता है। साइकोलॉजी के अनुसार अपने दिमाग को खुश करने के लिए फिर से प्रोग्राम कर सकते हैं। बस आपको 21 दिन तक लगातार यह वाक्य बोलना है, आई एम हैप्पी फॉर दिस डे, और मेरे पास जो भी है उसके लिए मैं धन्यवाद देता हूँ। ये किताब नहीं, जिंदगी की गणित है। या दो में से एक गया तो एक नहीं बचता, सिर्फ 0 बचता है। सब शून्य हो जाता है, फिर चाहे वह जीवन साथी हो या कोई खास दोस्त, सब खत्म हो जाता है, जीवन शून्य पड़ जाता है। क्यों? किस लिए? कैसे? ऐसे नहीं हो सकता। क्यों? माफ करना और शांत रहना सीखो। ऐसी ताकत बन जाओ कि एक दिन पहाड़ भी रास्ता दे दे। अच्छा। साइकोलॉजी के अनुसार दो लोगों के बीच अट्रैक्शन तभी बढ़ता है जब दोनों की सोच एक जैसी होती है, लेकिन अलग अलग भावनाएं रखने वाले व्यक्तियों में अट्रैक्शन नहीं हो सकता। इसलिए दो लवर्स सेम फीलिंग रखते हैं एक दूसरे के लिए। Oh my God! कोई इतना अमीर नहीं कि अपना पुराना वक्त खरीद सके, कोई इतना गरीब नहीं कि अपना आने वाला वक्त न बदल सके। शेर के साथ रहोगे तो वह जीवन में संघर्ष करना सिखाएगा, लेकिन अगर किसी गधे के साथ रहोगे तो वह आपको हालातों के सामने झुकना सिखाएगा। सही बात है। गलत इंसान की वजह से कभी कभी पूरी दुनिया से नफरत हो जाती है। दूसरों को अपने बारे में सफाइयाँ देकर अपना कीमती वक्त बर्बाद ना करें, क्योंकि लोग उतना ही समझते हैं जितनी उनकी औकात होती है। साइकोलॉजी के अनुसार हमारा माइंड हमेशा प्रॉब्लम्स को खोजने की कोशिश करता है, क्योंकि यह उन्हें सॉल्व करने के लिए डिजाइन किया गया है। यही मेन रीजन है कि हमें बार बार प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। आगे भी ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।